ये जो हमारा क्वेश्चन जो पूछा गया था 2 नंबर में पूछा गया था, स्पॉट वेल्डिंग से आया हुआ है। इसमें बोल क्या द रेजिस्टेंस स्पॉट वेल्डिंग ऑफ टू 1.5 mm thick metal sheet is performed using welding current of 1000 ampere for 0.25 second. The contact resistance at the interface of the metal sheet is 0.001 ohm. The volume of the weld nugget formed after the welding is 70 mm3. Considering the heat required to melt, unit volume of metal is 12 joule per meter cube. The thermal efficiency of welding process is। इसमें जो हमारा जो होता है स्पॉट वेल्डिंग क्या होता है, स्पॉट वेल्डिंग में जो हमारा क्या है ना कि दो मेटल शीट रहता है। एक ये मेटल शीट है और दोनों का थिकनेस यहाँ पे क्या है दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा एक कॉपर, दो कॉपर का रॉड इलेक्ट्रोड रहता है, ठीक है। एक नीचे हमारा रहता है, इससे हमारा पावर सप्लाई इलेक्ट्रोड से, ये जो है हमारा पावर सप्लाई कनेक्ट रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो पावर सप्लाई होने के कारण यहाँ पे मेटल इंटरफेस पे हमारा क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है। रेजिस्टेंस के कारण हमारा यहाँ पे हीट जनरेट होता है। तो हीट जनरेट होने के कारण यहाँ का जो मेटल हमारा क्या होता है, मेल्ट होता है। तो मेल्ट होता है, तो मेल्ट होने के बाद हमारा नगेट फॉर्म होता है। तो इसी नगेट का हमारा वॉल्यूम क्या है दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 70 mm3 और मेल्टिंग एनर्जी हमको दिया। तो इस प्रोसेस में है क्या, हमारे यहाँ से पावर सप्लाई हो रहा है। तो एक जो है हमारा यहाँ पावर सप्लाई हुआ, पावर सप्लाई जो आई स्क्वायर आर टी के फॉर्म में होता है, ठीक है। ये हीट जो है हमारा मेटल में जाता है। तो ये जो है मेटल कुछ जो है इसका जो पार्ट है हमारा क्यों मेल्ट होने में, मटेरियल को मेल्ट करने में होता है, कुछ क्या होता है कि रिजेक्ट हो जाता है हमारा सराउंडिंग में। तो यहाँ पे हमारा मेल्टिंग एफिशिएंसी पूछ रहा है। तो देखिए, तो हमारा मेल्टिंग एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, हमारा मेल्टिंग एफिशिएंसी जो क्यू मेल्ट कितना चाहिए और सप्लाई कितना हो रहा है, तो क्यू सप्लाई, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, पहले क्यू मेल्ट निकाल लेते हैं। तो क्यू मेल्ट जो हमारा दिया हुआ है 12 जूल पर मीटर क्यूब और वॉल्यूम क्या दिया हुआ है 70 mm क्यूब कट गया, यहाँ पे आ गया 840, ठीक है। ठीक इसी तरह से हम लोग क्या करेंगे, सप्लाई निकाल लेंगे। क्यू सप्लाई, क्यू जैसे आई स्क्वायर आर टी से, यहाँ पे हमारा टाइम है, यहाँ पे वैल्यू रखेंगे। तो करंट हमारा 10,000 है, 10,000 स्क्वायर इंटू 0.0001 घूमने घूमने टाइम कितना है 0.2। इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो हमारा ये 2500 आ जाता है। अब यहाँ पे हम लोग वैल्यू क्या करेंगे, पुट कर देंगे। तो पुट कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा 840 डिवाइडेड बाई 2500। ये हम सॉल्व करेंगे तो 0.33 आएगा। तो परसेंटेज में बोल रहा है तो हमारे यहाँ पे 30%, 33% आएगा। तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा 33%।